राम राम साथियों, कैसे हो सभी। बड़ा सुंदर और गजब का वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। अपने राष्ट्रीय पक्षी मोरों का झुंड है जो ये देख रहे हैं। बड़ा गजब का मोर और मोरनियाँ, ढेलड़ी भी साथ में। ये दो मोर हैं, एक आगे ढेलड़ी है और पीछे इस झुंड में एक मोर और ढेलड़ी है। देखो, मोरनी भी बोल सकते हैं, हमारी भाषा में बोलते हैं हम ढेलड़ी। ये ऊपर ढेलड़ी बैठी है, बीच में मोर है और साइड में मोरनियाँ दोनों। और बड़ा गजब का यार संध्या के समय में। और इधर आगे ये दो मोर हैं, क्यूट, बड़ा सुंदर। ये संध्या के समय में बड़ा आनंदित, मतलब ये ब्लॉग बन गया मित्रों। ऐसे ब्लॉग देखने के लिए आप बड़ा आनंद आता है मित्रों, काफ़ी मज़ा आता है। ऐसे वीडियो इग्नोर मत करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक वाला मामला भी ठोक दीजिए, ताकि वीडियो आगे से आगे और भी कई बंदे देख सके, मित्र देख सके, अपने साथी देख सके। और मैं आपको अजब गजब के ऐसे वीडियो दिखाता रहता हूँ और आप काफ़ी संख्या में देखते हैं। ये देखो, वाह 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 वाह, बड़ा आनंद आता है, बड़ा गजब का। 1 2 3 4 5 6 और इधर कितने हैं, 1 2 3, इधर है 6 3 9, तो ये हो गए। मतलब उनमें से कितनी, 1 2 3 मोर है, बाकी वाली मोरनियाँ हैं सब। ये गौ माता के पास आ रहा है मोर, और ये इधर है, काफ़ी अभी भी बैठे हुए बड़े अंदर से। वाह भाई वाह वाह, आज तो आनंद आ गया।